माशाल्लाह जी नया डैम्पर तैयार हुआ है। बॉडी मुकम्मल तौर पर नई बन गई है। ये चमक पट्टी का फर्मा ले रहे हैं उस्ताद। ये फर्मा ले चुके हैं। इसके जब ये काम शुरू होगा तो आपको दिखाएंगे साथ साथ में। चमक पट्टी के लिए फर्मा लिया जा रहा है। सही की बॉडी मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुकी है। इसके बाद रंग होगा, चमक पट्टी का काम होगा, वो भी आपको साथ साथ में दिखाते जाएंगे। वीडियो शेयर की जाएगी आपके साथ और आपको इसकी कीमत भी बताई जाएगी, कितने दिनों में तैयार हुई है, कैसे तैयार हुई है, कहाँ पर तैयार हुई है, मुकम्मल आपको बताया जाएगा। उसके लिए आपको वीडियो लाजमी बात है आखिर तक देखनी पड़ेगी। चमक पट्टी का काम भी दिखाएंगे, रंग का काम। ये फ्रेम जो था ये पहले 10 व्हीलर बॉडी में था, लकड़ी वाली बॉडी। इसको यहाँ से काट कर डंपर के लिए छोटा कर दिया गया है, जिसकी वीडियो आप हमारे इसी फेसबुक पेज पर मुकम्मल तौर पर देख सकेंगे। ये ऊपर आप देखें, ये मछलियों के डिज़ाइन, ये फुल चमक पट्टी होगी।